दोस्तों पिछली वीडियो में आपने इंग्लिश टाइपिंग की सेकंड एक्सरसाइज सीखा था और हमें उम्मीद है कि आप सेकंड एक्सरसाइज टाइप करने में बिल्कुल एक्सपर्ट हो गए होंगे। तो आज हम आपको इंग्लिश टाइपिंग सीखने की थर्ड एक्सरसाइज बताएंगे। तो मैं हूं गुफरान टाइपिस्ट। वीडियो को पहले ही कर दीजिए लाइक और मैं वीडियो को शुरू करता हूँ। दोस्तों आज हम आपको थर्ड एक्सरसाइज बताएंगे। तो देखिए, जैसा कि हमने आपको बताया था कि आपकी कोई भी एक्सरसाइज हो, मतलब कुछ भी टाइप करना हो, लेकिन आपके दोनों हाथ कीबोर्ड की होम रो पर ही रहेंगे। ओके, देखिए आपको कीबोर्ड की होम रो पर दोनों हाथ इस तरह से रखना है और बाएं हाथ की छोटी उंगली से आपको Z दबाना है। फिर इस उंगली से आपको X दबाना है। इसके बाद आपको इस किनारे वाली उंगली से C दबाना है। फिर आपको इसी उंगली से V दबाना है। दोस्तों की प्रेस करने के बाद आपको वापस होम रो पर ही हाथ वापस रख लेना है। इतनी बात आप समझ चुके होंगे। अब देखिए, दाहिने हाथ के अंगूठे से आपको स्पेस दबाना है। फिर आपको दाहिने हाथ की छोटी उंगली से डॉट दबाना है। फिर इस उंगली से आपको कॉमा दबाना है। फिर देखिए, इस उंगली से आपको M दबाना है और इसी उंगली से N दबाना है, जैसा कि आप देख रहे हैं। यानी कि ZXCV स्पेस डॉट कॉमा MN। आपको ये तीसरी एक्सरसाइज ZXCV स्पेस डॉट कॉमा MN को MS वर्ड पर एक दिन में 4 घंटे ज़रूर टाइप करना है। अगर आप कंटिन्यू 4 घंटे नहीं टाइप कर पा रहे हैं तो अलग अलग टाइम निकाल कर एक घंटा टाइप करिए, लेकिन एक ही दिन में आपको 4 घंटे टाइप करना है। दोस्तों एक बात याद रखिए, आपको ये तीसरी एक्सरसाइज ZXCV डॉट कॉमा MN को इतना ज़्यादा टाइप करना है कि आप इसको टाइप करने में बिल्कुल एक्सपर्ट बन जाएं। दोस्तों टाइपिंग की सेकंड एक्सरसाइज अगर आपको नहीं मालूम है तो वीडियो आई बटन में है, आप देख लेना। तो दोस्तों जब तक आप तीसरी एक्सरसाइज टाइप करिए, नेक्स्ट वीडियो में हम चौथी एक्सरसाइज सीखेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। टेक केयर।